हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। हमारे पास एक सेटअप बॉक्स है जिसमें साउंड नहीं आ रहा है। आपके सेटअप बॉक्स में लो साउंड का प्रॉब्लम हो तो ये वीडियो आपके लिए ही है। चलिए हम लोग कैबिनेट को ओपन कर लेते हैं। कैबिनेट को ओपन करने के बाद आपके एकदम पीछे वाले साइड में आपको एक मिनी साउंड एम्पलीफायर मिल जाएगा। उसके ही बाजू में आपको 2 कैपेसिटर मिल जाएंगे। तो कैपेसिटर को आप आपस में शॉर्ट करके डायरेक्ट लेफ़्ट राइट चैनल में लगा दीजिए। आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तभी भी प्रॉब्लम ना सॉल्व हो तो इसके ही बाजू में आपको 2 बड़े वाले कैपेसिटर मिल जाएंगे। उनको आप चेंज करोगे तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। चलिए आपको दूसरा भी एक चीज़ बता देता हूँ। आपके सेटअप बॉक्स में एक प्रोसेसर रहेगा, उसके ऊपर एक्स्ट्रा हीट सिंक लगा दीजिए। ओवर हीटिंग के चलते ये ख़राब ना हो। इसके ही बीच में एक हीटिंग कंपाउंड लगा दीजिए, ये अच्छे से हीट को ट्रांसफ़र कर सकता है। उसके बाद देखिए हम लोग ने डुअल चैनल को लगा दिया है। आपका ये साउंड का जो प्रॉब्लम आ रहा था सॉल्व हो चुका है। आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए। मेरे चैनल में पहली बार है तो सब्सक्राइब कर दीजिए।